ये बेचारी चिड़िया पेड़ के अंदर फंस गई है, ऐसा आपको लगता है, लेकिन इसका मैटर कुछ और है। दरअसल ये है हेलमेट हॉर्नबिल। शादी के बाद ये जोड़ा एक साथ खोखला पेड़ ढूंढता है। फिर मादा अंदर चली जाती है और अपने ही पंख तोड़कर नीचे बिछा लेती है, क्योंकि अब वो कई हफ्तों तक यहीं रहेगी। इसके बाद नर मिट्टी लाकर उस छेद को बंद कर देता है। बस एक छोटी सी दरार छोड़ते हैं जहाँ से उसकी चोंच और सिस्टम बाहर निकल सके, और ये बंद कमरा उसे बंदर, सांप और दूसरे शिकारियों से सेफ रखता है। इसी दौरान मादा अंडे देती है और नर रोज खाना लाकर उसे खिलाता रहता है। कई हफ्तों बाद जब बच्चे बड़े हो जाते हैं और मादा के नए पंख आ जाते हैं, तब वो सब मिलकर इस दीवार को तोड़ते हैं और बाहर की दुनिया में उड़ जाते हैं।